Good morning class. Today we will study birds name. Birds name. आज हम पढ़ेंगे पक्षियों के नाम. स्पैरो. ये क्या है? स्पैरो. स्पैरो यानी कि चिड़िया. स्पैरो की स्पेलिंग क्या होती है? SPARROW. स्पैरो. स्पैरो यानी कि चिड़िया. SPARROW. स्पैरो. स्पैरो यानी कि चिड़िया. अभी क्या है? पिजन. PIGEON. पिजन यानी कि कबूतर. PIGEON. पिजन. पिजन यानी कबूतर. CROW. क्रो. क्रो मतलब कौवा. CROW. क्रो. क्रो यानी कि कौवा. PARROT. पैरेट. पैरेट यानी तोता. PARROT. पैरेट. पैरेट मतलब तोता. अभी है कॉपर स्मिथ. कॉपर स्मिथ. COPPERSMITH. स्मिथ. कॉपर स्मिथ. COPPERSMITH. कॉपर स्मिथ. कॉपर स्मिथ मतलब होता है ठठेरा. ठठेरा. अब अगला स्वैन. क्या है ये? स्वैन. SWAN. स्वैन. SWAN. स्वैन. स्वैन मतलब हंस. SWAN. स्वैन. स्वैन मतलब हंस. गोल्डन ओरियोल. GOLDEN. गोल्डन ओरियोल. ORIOLE. ओरियोल यानी कि पिलक. क्या बोलेंगे हम? पिलक. अब आगे है स्टारलिंग. स्टारलिंग. STARLING. स्टारलिंग. STARLING. स्टारलिंग मतलब मैना. मैना. अभी आएंगे हम ईगल. क्या है ये? ईगल. ईगल यानी कि गरुड़. स्पेलिंग है EAGLE. EAGLE. ईगल. ईगल यानी कि गरुड़. अब पीकॉक. PEACOCK. पीकॉक. पीकॉक यानी कि मोर. PEACOCK. पीकॉक. पीकॉक यानी कि मोर. PEACOCK. पीकॉक. पीकॉक यानी कि मोर. होपू. HOPOE. होपू. हुदहुद. हुदहुद. HOOPOE. होपू. हुदहुद. अब आगे बढ़ेंगे हम पैरिट. पार्टरिज. पार्टरिज. पार्टरिज मतलब होता है तीतर. पार्टरिज मतलब तीतर. PARTRIDGE. पार्टरिज. PARTRIDGE. पार्टरिज. पार्टरिज मतलब होता है तीतर. अब अगला मैना.
मैना, MYNA, MYNA, मैना, MYNA, मैना। अब नाइट एंगल, NIGHT, NIGHT, INGALE, NIGT, नाइट एंजल, INGALE, यानी बुलबुल, नाइट एंजल बुलबुल। वुड पैकर, क्या है ये? वुड पैकर। वुड पैकर मतलब होता है कट फोड़वा, कट फोड़वा। WOOD, WOOD, वुड पैकर। PECKER, वुड पैकर, कट फोड़वा। कॉक, COCK, कॉक, कॉक यानी कि मुर्गा, COCK, कॉक, कॉक यानी मुर्गा। अब डव, DOVE, डव, डव यानी कि फाख्ता, पेड़ुकी, DOVE, डव, डव यानी कि फाख्ता। आउल, आउल मतलब उल्लू, आउल, उल्लू, OWL, आउल, आउल मतलब उल्लू, OWL, उल्लू। अब अगला क्या है ये? काइट, काइट, KITE, काइट, चील, KITE, काइट, काइट यानी चील। रोलर, ROLLER, रोलर, रोलर यानी कि नीलकंठ, ROLLER, रोलर, नीलकंठ, ROLLER, रोलर, नीलकंठ। अब अगला कोयल, KOEL, KOEL, कोयल, पपीहा, पपीहा। अब हैन, अब हम पढ़ेंगे हैन, HEN, हैन, हैन मतलब मुर्गी, HEN, हैन, हैन मतलब मुर्गी। DUCK, डक, DUCK, डक, डक यानी बत्तख, DUCK, डक, डक यानी बत्तख। वल्चर, वल्चर मतलब गिद्ध, वल्चर, गिद्ध, VULTURE, VULTURE, वल्चर, वल्चर मतलब गिद्ध, VULTURE, वल्चर, वल्चर मतलब गिद्ध। अब अगला पढ़ेंगे हम स्काईलार्क, स्काईलार्क, SKYLARK, SKYLARK, स्काईलार्क। चकवा, चकवा। और वेस्टेल, WAGTAIL, WAGTAIL, वेस्टेल, खंजर। अब अगला पढ़ेंगे हम ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच मतलब होता है शुतुरमुर्ग, शुतुरमुर्ग, OSTRICH, ऑस्ट्रिच, OSTRICH, ऑस्ट्रिच, ऑस्ट्रिच मतलब शुतुरमुर्ग। मैगपाई, MAGPIE, मैगपाई। मुटरी, मैगपाई, मुटरी, MAGPIE, मैगपाई यानी मुटरी। अब अगला पढ़ेंगे हम किंगफिशर, किंगफिशर यानी कि राम चिड़ैया, राम चिड़ैया, KINGFISHER, किंगफिशर। कोयल यानी कि बटेर, कोयल मतलब बटेर, QUAIL, कोयल,
QUAIL, quail. क्रेन, CRANE, क्रेन, CRANE, क्रेन. क्रेन मतलब सारस, CRANE, क्रेन. क्रेन यानी सारस. कुकू, CUCK, कुकू. कोयल, कोयल, कुकू, कोयल. ये हैं आपके बर्ड्स नेम. मैं आपको इसमें लिख के दिखाऊंगी बर्ड्स नेम. बर्ड्स नेम. पहले हम लिखेंगे स्पैरो. हम लिखेंगे बर्ड्स नेम. सबसे पहले हम लिखेंगे स्पैरो की स्पेलिंग SPAROW. स्पैरो, SPARROW, स्पैरो. अब हम लिखेंगे पिजन, PIGEON. पिजन, पिजन होता है कबूतर. ये तो है आपकी चिड़िया, चिड़िया. अब ये है आपका कबूतर. कबूतर, SPARROW, स्पैरो. स्पैरो यानी कि चिड़िया. PIGEON, पिजन. पिजन मतलब कबूतर. अब हम पढ़ेंगे क्रो, CROW, क्रो. क्रो मतलब कौवा. कौवा, CROW, क्रो. क्रो यानी कि कौवा. अब हम पढ़ेंगे पैरो, पैरेट, PARROT. पैरोट यानी कि तोता. पैरेट, तोता. SPARROW, स्पैरो. स्पैरो यानी चिड़िया. PIGEON, पिजन. पिजन यानी कबूतर. CROW, क्रो. क्रो यानी कौवा. PARROT, पैरेट. पैरेट यानी कि तोता. ये हैं आपके बर्ड्स नेम. अब हम लिखेंगे स्वैन, SWAN, स्वैन. स्वैन मतलब होता है हंस. स्वैन मतलब हंस, SWAN, स्वैन. स्वैन मतलब होता है हंस. अब आएगा आपका स्टारलिंग, STARLING. स्टारलिंग. स्टारलिंग मतलब होता है आपका मैना. मैना क्या होता है? मैना, SWAN, स्वैन. स्वैन मतलब होता है हंस. स्टारलिंग, STARLING, स्टारलिंग. स्टारलिंग मतलब होता है मैना. अब है आपका ईगल, EAGLE.
ईगल, ईगल मतलब होता है आपका गरुड़, ईगल मतलब होता है आपका गरुड़, गरुड़, EAGLE, ईगल, ईगल यानी कि गरुड़। अब हम लिखेंगे पीकॉक, PEACOCK, पीकॉक, पीकॉक यानी कि मोर, पीकॉक यानी कि मोर। SWAN, स्वैन, स्वैन मतलब हंस, STARLING, स्टारिंग यानी कि मैना, EAGLE, ईगल, ईगल यानी कि गरुड़, PEACOCK, पीकॉक, पीकॉक यानी कि मोर। यानी कि मोर। अब हम लिखेंगे मैना, MYNA, मैना, मैना मतलब होता है, मैना मतलब भी मैना ही होता है, मैना। अब हम लिखेंगे कॉक, COCK, कॉक, कॉक यानी कि मुर्गा, मुर्गा, कॉक, COCK, कॉक। अब हम लिखेंगे डव, डव, डव मतलब होता है पाका, पाका। अब हम लिखेंगे काइट, काइट मतलब होता है चील, काइट मतलब होता है चील। कोयल यानी कि पपीहा, पपीहा। अब लिखेंगे हम हैन, HEN, हैन मतलब मुर्गी, क्या लिखेंगे हम, मुर्गी। अब लिखेंगे हम डक, DUCK, डक, डक मतलब बत्तख। ठीक है बच्चों, हमने लिखा कोयल, KOEL, कोयल यानी पपीहा, HEN, हैन, हैन मतलब मुर्गी, DUCK, डक, डक माने बत्तख। ये सब आपको अपनी कॉपी में करना है और इन्हें लर्न करना है।